ग्रैबनिक्स का यह 2-in-1 कार वैक्यूम क्लीनर एक कॉम्पैक्ट और मल्टीपर्पज क्लीनिंग डिवाइस है जो कार और घर दोनों के लिए उपयोगी माना जा सकता है। इसमें हाई सक्शन मोटर दी गई है जो धूल, पालतू बाल और छोटे कचरे को साफ करने में सक्षम है। इसका फोल्डेबल और हल्का डिजाइन इसे स्टोर और कैरी करना आसान बनाता है। USB रिचार्जेबल बैटरी सपोर्ट के कारण इसे वायरलेस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ में मिलने वाले अलग अलग नोजल्स छोटे कोनों तक सफाई करने में मदद करते हैं। इसका ड्यूल फंक्शन ब्लोइंग और सक्शन दोनों के लिए उपयोगी है। यह एक सुविधाजनक डिवाइस है जो रोजमर्रा की सफाई जरूरतों को सरल बना सकता है।